एक पप्पी जा रहा होता है। उसे अचानक एक जादुई मोबाइल मिला। उसमें फ़ोन आया तो उसे कान में लगाया और उसमें से एक आवाज़ आई कि मैं तुम्हें इंसान बना दूंगा। फिर पप्पी ने बोला, कहाँ आना होगा? उसने बोला, गेहूं के खेत की तरह जा पहुंचा तो वहां बहुत से लोग थे जिन्होंने पप्पी को हाशिया दिया। और कहाँ गेहूं? काटो, नहीं तो मैं तुम्हें जाने नहीं दूंगा। फिर बेचारा पप्पी रोता हुआ गेहूं काटने लगा। फिर लोग बहुत से समोसे और ठंडा दिया तो पप्पी खुश हो गया। पप्पी के लिए लाइक और सब्सक्राइब करें।